Breathe in, breathe out, relax. Breathe in, lose your neck. Relax. Good. Lose your neck. Relax रखेंगे बॉडी को. Relax रखेंगे. Good. Yes. Just breathe in. Breathe out. Breathe in. Breathe out. Relax. Good. आदित्य जी हैं, तो जो हमारे बैक और नेक की स्टिफनेस के लिए आए हुए थे हमारे पास, तो अभी सेशन के बाद हम पूछेंगे उनसे कैसा फील कर रहे हैं. बताइए आदित्य जी, कैसा फील कर रहे हैं आप? मैं बहुत बेटर फील कर रहा हूँ. मैं इससे पहले आया था, मेरी नेक और बैक बहुत ज्यादा स्टिफ थी, बट आपके प्रोसीजर के बाद मेरा बहुत बेटर फील कर रहा हूँ. गर्दन भी बहुत अच्छी लग रही है और बैक भी बहुत बेटर है. पहले से बेटर लग रहा है? पहले से बहुत ज्यादा बेटर है. जी. थैंक यू थैंक यू फॉर D+ क्योर. ओके.